हेलो फ्रेंड्स, आई होप यू आर डूइंग ग्रेट। आज मैं आपके लिए वोवल साउंड A, E, I, O, U फैमिली के लिए 2 लेटर वर्ड्स लाई हूँ। सो बिफोर स्टार्टिंग द वीडियो आई रिक्वेस्ट यू कि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। ए फैमिली, ए की साउंड आती है ए, म, एम, ए, एन को पढ़ते न, ए, न, एन, ए, ड, एड, ए, ग, एग, ए, ट, टी की साउंड आती है ट, ए, ट, एट, ए, प, एप। तो फर्स्ट टाइम जब आप बच्चों को इंट्रोड्यूस करवाएंगे तो आपको दोनों लेटर की इंडिविजुअल साउंड्स बोलनी है। तो जब आप 2-4 बार बच्चों के साथ इंडिविजुअल साउंड्स की प्रैक्टिस कर ली तब आप बच्चों के साथ 2 लेटर वर्ड्स की प्रैक्टिस करवानी है, जैसे एम, एन, एड, एग, एट, एप। बच्चे इनको देखते ही अपने आप बोलने लग जाएंगे, दिस इज़ एम, दिस इज़ एन, दिस इज़ एड, दिस इज़ एग, दिस इज़ एट, दिस इज़ एप। नेक्स्ट इज ई फैमिली। ई की साउंड आती है ए, ड, एड, ए, ग, एग, ए, न, एन, ए, ट, एट। ए की साउंड होती है ए और ई की साउंड होती है ए। आई फैमिली वर्ड्स। आई की साउंड होती ई, ब, इब, ई, म, इम, ई, न, इन, ई, ट, इट, ई, प, इप। नेक्स्ट इज ओ फैमिली वर्ड्स। ओ, ड, ऑड, ओ, न, ऑन, ओ, ट, ऑट, ओ, म, ऑम, ओ, प, ऑप, ओ, ग, ऑग, ओ, ब, ऑब। The last one is U family words. U की साउंड होती है अ, ब, अब, अ, ड, अड, अ, न, अन, अ, म, अम, अ, प, अप, अ, ट, अड।